हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट फारूक और आपको अपने चैनल बजीज पैराडाइज की पहली वीडियो में वेलकम करता हूं। मैं आप सबको ये बताना चाहता हूं कि बजीज पालना मेरा शौक़ है और बजीज मैंने बहुत अरसे से पाले हुए हैं और इस अरसे में जो भी बजीज की इन्फॉर्मेशन मुझे हासिल हुई है वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको अपने आने वाली वीडियोज़ में आप साथ शेयर करूँगा। चलिए चलते हैं बजीज की प्रोग्रेस की वीडियो की। व्यूवर्स, आपने बजीज़ के प्रोग्रेस की वीडियो देखी। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई थी, कुछ लोगों को ये मसला होता है कि उनके बजीज़ अंडे नहीं दे रहे, उनके बजीज़ ब्रीड नहीं कर रहे। तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई ताकि आपको मोटिवेशन हासिल हो कि बजीज़ अंडे देते हैं। ये मेरे चैनल की पहली वीडियो है, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। आप मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं आपके लिए और भी वीडियोज़ बनाऊँगा और मैं आगे आपको बजीज़ के ब्रीड के फार्मूले भी बताऊँगा जिससे कन्फर्म बजीज़ ब्रीड करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।